आज हम जानेंगे बेनाड्रिल कफ सिरप या खांसी के सिरप में क्या क्या होता है। तो यहाँ पर 100 ml का जार है, तो इसमें 60 ग्राम चीनी देखने को मिल जाती है। फिर होता है इसमें डाइफेनहाइड्रामिन, तो ये एक टैबलेट है या मेडिसिन है जो कि एलर्जी और कफ में यूज़ की जाती है। अमोनियम क्लोराइड, तो ये बलगम को पतला करता है। सोडियम साइट्रेट, इसका काम क्या होता है, ये म्यूकस को या बलगम को हल्का करता है। मेंथोल, ये गले को ठंडक प्रोवाइड करता है। और लास्ट में इसमें फ्लेवर एंड कलर यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर ये बन चुका है बेनाड्रिल कफ सिरप। इस सिरप को हम हल्की फुल्की खांसी में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यदि आपको 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी रहती है तो हमें उसे इग्नोर नहीं करना चाहिए।